खाली करो जाओ लगी जाओ अब का फाटे तो थोड़ा केला बाबू कितना गए गाँव को लटक जाएगा चले गए में एक कायदा की बात है, ब्रेक कभी नहीं लगाया जाता है। दूसरी को करवा दो तो कब ब्रेक ना गाड़ी बोले रेस में डाटे जी ब्रेक में वो गाड़ी में चढ़ते हैं। ना कोई दिक्कत बंकी गाड़ी आई थी जो मैनपुरी की बेउद गाड़ी आ रही थी कहीं नहीं तो वो पार्ट रख सेट अत्ती सेट वो बाग बहुत टॉप गाड़ी तो रेमेंट सेट अत्ती गाड़ी रेमे यही बाप एक क्विंटल भैया नो जब की गाड़ी में वो तो पूरी गाड़ी रेमेंट सेट अत्ती तब वो आ रही गई बराबर बैठ कर ले पार्टी करते हैं बराबर बैठ कर ले अरे बॉम्ब में ज्यादा बेचो यार का वो तो गाड़ी बहुत सेट अत्ती पल्ली भाई आते मोरे ब्लू और सब तो तुम्हें लड़का नहीं है जैसी और बॉय चला तो चलिए हम में आ जाएंगे ना चलिए चढ़ेंगे जोड़े भाई टाइम में चला चढ़ेंगे अरे ना करूँगा तो भेज ला रहा हूँ हाँ और का जान जान दी भाई वो चूतिया आज कोई बेटे की ना तुम जैसा प्रोटेक्टर ले आओ हमारे पे बेट नहीं होगा कोई दिक्कत ना तुम्हारे पे बेट है तुम्हारे में कछू हुआ कांटे करवा लो कांटे तो हमें मैटर ही का है कांटे की तो कोई बात ही नहीं कांटे हम तुम्हें तुम्हारे और वोट देंगे हमारे बस हम बात करता हूं निकाल लेने कई बात कांटे हम कागज करवा ले एक चीज बताओ हम कांटे कागज करवा ले 10,000 में 5 भाई मेरी बात सुनो बात की बात हम कह रहे हैं तो ले मार जैसे अभी कांटे पे चल रहा है ठीक है 10,000 की 5,000 की 20,000 की हमने कहा गई तुम अरे हमने तुम तो कहा गई हमने की 3 ना होगी ताकि 4 दिन के लिए अरे कोई दिक्कत ना है और दूसरी बात हमने कहा गई हमने की जैसे तुम आपको ट्रैक्टर जो करके ले आए अब बेच भी तो कोई क्लियर ना ऐसे कि वैसे 5,000 रुपये कल बात हुई ठीक है फिर इन्हें हो गई कितने ना हमने भाई डीजल तो देना पड़ेगा आ जाएगी दुकान पे 1,000 रुपये की बात हुई बात कोई दिक्कत नहीं अरे बस यही बात की बात है अब रह गई वो बात अच्छे में करने हो चलो कच्चे में चेक कर लेंगे अपन कच्चे में कोई गाड़ी दो दे कुछ कच्चे होती ना अच्छा हमारी दे संदीप ऐसे ना दे कच्चे को तो गाड़ी दे दी वो अरे भाई सिकंदर वो बात नहीं रहेगी वो बात ना रहेगी जब कच्चे को कुछ होती ना तो तब तो पक्के बनवा भाई तो कहना नहीं जब वो 3 दिन कटता तो नहीं छुप जाओ लेकिन भैया 2 दिन बाद फिर आ जाइए कोई दिक्कत नहीं आराम तो कर लेंगे तो और का वेट अब कर लेंगे क्लियर हम सोनू मिल कोई बता देंगे डब्बे के हो रहे हैं इंस्टाग्राम पर कोई तुम्हारे अब इंटरव्यू तो डायरेक्ट कहां से सर का लियो दो लोग तुम्हें हम बता देंगे तुम 31 कुंटल हर टूर्नामेंट की लास्ट होता है 31 कुंटल से ज्यादा कोई टूर्नामेंट में वेट होता ना ट्रैक्टर में तुम 31 कर ले 31 हम कर लेंगे 10,000 लगा 10,000 अरे वेट वादी को हम तुम्हें वीडियो भेज देंगे बाकायदा 31 कुंटल था जब टूचन होगी दो गाड़ी फिक्स कर लियो हाँ हम कह रहे बाहर टाइम पे तुम हम क्यों कह देंगे 31 कुंटल है बरोबर तुम्हारे सामने कांटेक्ट ठाड़ी करेंगे 31 कुंटल 5 किलो वो 2 रुपया देंगे वीडियो पूरी ले ले यार हमारा फोटो ले लो ऐसा ये ले नहीं हाथ जोड़िए तो का हाथ जोड़ी तो हमारे ब्रो को ले हमारे अरे सिकंदर की लेनी चाहिए सिकंदर को तो बहुत बढ़िया ए क्या रंग का बचेंगे भाई लो यार दिखाओ तो बात है जवाई लियो कर दो जैसे कि जीत जाओ तुम पैसा हो रहा शाहजहाँपुर टूर्नामेंट तो शाहजहाँपुर में बाद में 31 कुंटल पर हमारा ट्रैक्टर पर 200 पल्लो 200 मतलब दोस्तों को बाकी पे बैठ हमारे
हमारे बेट आ जाएंगे 2 दिन बाद 3 दिन बाद, तुमको 10,000 रुपये लगा लेंगे। 31 कुंटल से कांटे पे थाड़े तुलवा देंगे। 31 कुंटल से 5 किलो ज्यादा हो 2 रुपया देंगे, जितने लगे होंगे ताते ज्यादा। तुम्हारे सामने वीडियो बना लियो बाकायदा। चलो यहाँ पर ड्राइवर मैं ले आवा ट्रैक्टर टूटे ले आवा जहाँ पे तुम करो तुम कर ले बात में बच्चे आया निकल रे यार काम करो अरे मैं कर रहा हूं चलो 3 ट्रैक्टर भी तो ठाड़े कर लो मनु यार नहीं कर लो अरे देख ले यार महिंद्रा तार के जाओ, महिंद्रा तो खींच ले जाओ। भाई 44 पे यार भाई तो पैसे जो उन्हें झूठी है भाई तो बराबर अरे करे 44 पे दी 12 भाई 55 दी पार पड़े 55 या 60 इंडियन टाइप बात हो कच्चे में तो ठाड़ी है या चाल लगे तो रुक जाएगी एक हमारे कच्चे जग जाता है दिख रहा जब मट्टी बन जाता पे लेके ऑलरेडी दब जाता फिर कच्चे लग रहे हो कह कच्चे लेट का कच्चे गाड़ी यहां से याद अच्छा मैं ये चीज आई थी जिलन तो बहुत बड़ी जान दोस्त है ना केस चंदो ट्रैक्टर बहुत चूतिया बंद नहीं करो देख बंद हो जाओ झटकाते ना चल सकत तुम जे झटकाते तुम जब बागी जब बन जाए फिर जब बागी जब वो बनना रही थी यार क्या रोक लेता हूं क्या पे नहीं तो पता जियो जान ले तो जान दंपति तब मात तो तुम मात्र रुक रहे हो एकदम एकदम नहीं आते ढाई माइल चल नहीं करते चूतिया वो तो चाहिए वो ट्रैक्टर ना चलना है सबका पहुंच रहा 5500 ना दौड़ रहे हैं ये जाऊँ पाई बार हुआ बोले बारे हुआ हटियो हटियो पूरा स्टैंड पॉइंट है पानी दे जाके बाबू के में पानी ये आगे में छोटे टायर है यार छोटे टायर 40 को दिख रहा है तेरे टायर में ना बाकी में है पानी दबा के निकालो वो तो लगाई दे रही पानी है ले लेंगे आज 5,000 रुपये में भैया 1000 10,000 जीत के लाओ कहाँ से और कौन जीती लाओ पर घर तुम तो कम जी 10,000 जीत के लाओ तुम 5,000 5,000 कर लेके अरे ना ले फोटो और एक फोन में है भाई इसमें बना ले अरे बोल ले ओए फोटो वीडियो ना यार